एक दिन खरगोश तालाब के किनारे खड़ा था। तालाब चौड़ा था पर ना पुल था ना तैरना आता। तो ये और रस्सी से गांठ बांधी। खरगोश मुस्कराया, अब मैं नाविक हूँ। वो नाव में चढ़ा और बीच तालाब पहुंच गया। पर अचानक नाव डगमगाने लगी। डरते हुए वो गाने लगा, हम नहीं डूबेंगे साथी। किसी तरह वो पार पहुंच गया। भीगा जंगल का सबसे बहादुर नाविक। फिर भी किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया।